नमस्कार, आई एम आनंद एंड ऑल ऑफ यू आर इन द ऑनलाइन लाइव क्लास ऑफ जॉइन फॉर एडुकेशन। इन दिस पीरियड वी शैल स्टडी अबाउट एन इंट्रोडक्शन टू ट्रिगोनोमेट्री। दिस क्लास विल बी यूजफुल टू द स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 10 एंड जी एस्पिरेंट्स टू क्लियर द कंसेप्ट। सो आई एम गोइंग टू introduce first of all we try to understand what is the trigonometry। So trigonometry is the study of relationship between the sides and angles of a triangle। The word trigonometry is derived from the Greek words tri meaning three, gon meaning sides, and metron meaning measure। It means that measurement of three sides in a triangle। So this is the exact meaning of the trigonometry, and trigonometry is a Greek word which is derived from this word, and the meaning is measurement of three sides of a triangle। So I am going to write all of you note down this one in your notebook। So this is the introduction of the trigonometry। If anybody of you read this one, what is written? The trigonometry is the study of relationship between sides and angles of a triangle। The word trigonometry is derived from Greek word tri means three, gon means side, and metron measurement। So it is very easy to understand trigonometry divided into three words tri, gono, and metri, it means that metron। So it is the tri, this is very easy to understand, this is the meaning of tri is three,
and gono, it means that the meaning of gono is the sides, and matron, it means that measurement. So here we study about the relationship between sides and angles of a triangle. So if we have proper idea about the triangle, then we have no problem to understand the trigonometry, and we try to establish relation between sides and angles. Especially we are the student of class 10, therefore we consider about a right angle triangle. So we are the student of class 10, so we have no problem to identify a right angle triangle. If any one of the both of you idea about the right angle triangle, then say, any one of you, if idea about sir, the angle of a triangle is 90 degrees, then we say it a right angle triangle. Yeah, very good. In a triangle, there are three angles. Out of these three angles, one angle is 90 degree, then we have no confusion to say this one is a right angle triangle. So what is the relationship of the sides in a right angle triangle? Anybody has idea about this one? Your voice is not very clear, so repeat once again. What is the relationship between the sides in a right angle triangle? Anybody? Tell hypotenuse, base and height. Hypotenuse, base and? And equal to P by hypotenuse, height. Base and height. It means that hold down hypotenuse, base and height. This is not the correct. Perpendicular, base and hypotenuse. Okay? So if you say hypotenuse, base and height, this is not correct. Yes. Perpendicular, base and hypotenuse. Three sides of a right angle triangle known as these three names. Anybody has idea about how to identify these three sides? Anybody has idea about how to identify these three sides? The opposite side of 90. Sir, the opposite side of 90 degree is hypotenuse. Yeah, you are correct. And where the perpendicular lies, that is base. I have problem to understand about the perpendicular. It means that in trigonometry, the angle in which we consider the opposite side of the considering angle is known as the perpendicular. And the adjacent side of the considering angle is known as the base. So, once again I repeat, if we have proper idea about right angle triangle, and in a right angle triangle we have perpendicular, base and hypotenuse. There is relationship between these three sides. Out of these three sides, we find out the relationship between two sides. Perpendicular is generally denoted by P, base is generally denoted by B, and H is, or hypotenuse is generally denoted by H. It means that P equal to perpendicular, B equal to base, and H equal to hypotenuse. Hope that there is no problem to understand this statement. If anybody has problem, then say, I shall try my level best to clear your doubt or confusion to understand this one.
Anybody has problem? Now I am going to draw a right angle triangle. See here. ABC is a right angle triangle in which angle B is right angle. Then identify which will be the, suppose that C is the considering angle. Then identify which will be the perpendicular, which will be the base and which will be the hypotenuse. Anybody? AC is the hypotenuse, AB is perpendicular and BC is base. Yeah, there is no problem and you are totally correct. This is the hypotenuse, this is the perpendicular and this is the base. So, in a right angle triangle we have perpendicular, hypotenuse and base. Now find out the relationship between these three sides. What will be P by P? P by B and P by H. Similarly, find out the relationship between B and other sides. Anybody? B by B. B by B, yeah, very good. B by H. H, very good. Now find out relationship between H to other two sides in a right angle triangle. What will be this one? H by B, H by H, H by B. H by? H. H. Next. H by P. H by B. H by B. H by P and H by? B. H by B. If we put at a galens, then we see here P by P is the meaningless. So we are strike out. B by B is the meaningless. So we are strike out. H by H is the meaningless, so we are strike out. Then we have here two, and here two. Then what is the total number of relationship? Six. All of these six relationship is known as the six different name. If we put at a galens, then see here, what is this one? P by H, and what is this one? H by P. H by P. Okay, this is the P by H and this is H by P. If anybody asks you what is the relationship between this one, then both are reciprocal to each other. The reciprocal of P by H is the H by P
and the reciprocal of h by p is p by h. If we consider about here, then this is what? P by b. And what is this one? B by c. Reciprocal to each other. Similarly here, B by h. Then h by b. Three are reciprocal to each other. Okay. So here will be exact one. Here will be exact one. Here will be exact one. It means that if we have idea about the relationship between p by b, p by h, and b by h, then we are able to solve all questions related to the right angle triangle in the trigonometry. P by h is known as the sine theta. Here theta is the considering angle. P by h equal to what? Sine theta. So this is the theta. So this is the theta. Instead of theta, we can write sine c. Sine c equal to p by h. Similarly, cos c equal to b by h. And tan c equal to p by b. So we have what? P by h, b by h, and p by b. P by h is what? Sin theta. B by h sin is the cos theta. And p by cos b theta. Is the tan theta. So the reciprocal of p by h will be what? H by p. So the reciprocal of p by h, sec that is theta. Cosec theta, not sec theta. H by p equal to cosec theta, okay? And h by b equal to sec theta. And b by p equal to cot theta. In this way, we have totally six names. How many names? Six. First one is sin theta. Second one is the cos theta. Third one is the tan theta. And the reciprocal of sin theta is the cosec theta. And the reciprocal of cos theta is the sec theta. And the reciprocal of the tan theta is cot theta. So all of you note down sin theta equal to sin theta equal to p by h. So cosec theta equal to h by p. Similarly, cos theta equal to b by h, and sec theta equal to h by b. And tan theta equal to p by b, and cot theta equal to b by p. Hope that there is no problem to understand all of these three. So, relationship of the sides in a right angle triangle, total six, and these six are known as six different names. And the names are in this way. Sin theta is equal to the P to H or P by H. Cosec theta equal to H by P or H to P. Cos theta equal to B by H. And sec theta equal to H by B. And tan theta equal to P by B. And cot theta equal to b by p. According to our earlier classes, we find out the relationship between p, b, and h in a right angle triangle according to the Pythagoras theorem or Pythagorean triplet.
In which type these three are related? Anybody has idea? H square equal to what? P square plus B square. Now the formula. This is the base statement of the trigonometry. And with the help of this base statement, we have capable or we have capacity to generate other formula of the trigonometry. If both sides divided by h, then what will be the next step of this one? Both sides divided by h square, then what will be the left hand side? H square by h square equal to what? 1. And what will be here? P square by? P square, h square. And what will be here? B square by H square. If we start to put the value, then what will be the value of P by H? Sin theta. Therefore, here we put here sin square theta. And B by H is cos theta. So here we put here cos square theta. So the first formula of the trigonometry will be sin square theta plus cos square theta equal to 1. Anybody has problem? No, sir. So here will be 1 equal to sin square theta plus cos square theta. We can generate two more formula from this statement. What will be these two more formula? Sin square theta equal to 1 minus cos square theta, and cos square theta equal to what? Anybody? 1 minus sin square theta. Yeah, very good. So this is the all of these formulas based upon the square of the side. Okay, now we find out the ratio of the side. So we write down here sin theta by cos theta equal to what? The value of sin theta is what? P by H. P by H. And the value of cos theta equal to what? V by H. So we cancel out H, then we get what? P by B. P. What is the value of P by B? This is the tan theta. Already we have discussed this one. So sin theta by cos theta equal to what? Tan theta. Similarly, we find out cos theta by sin theta equal to cot theta, and so on. So let's see the notes of this one. This is the notes of this one. This is the introduction. This is the introduction. Read the introduction. Already I have said or explained this. Trigonometry is study of relationship between sides and angles of a triangle. The word trigonometry is derived from the Greek words tri means three,
con means sides and metron means measure. Application of trigonometry. The fundamental of trigonometry is used to design bridges and build structures. Trigonometry is used to measure the height of a building or a mountain. Trigonometry is used by surveyors to measure distance and angles between point on land. Trigonometric ratios in a right triangle, one of the angle is 90 degree and the other two angles are less than 90 degree. The names of each side of right triangle are hypotenuse, base, perpendicular. Hypotenuse. The longest side of right triangle is hypotenuse. It is the side opposite to the right angle of the triangle. Base. The side of the right triangle on which it stands as known as the base of triangle. Perpendicular. The side which is perpendicular to the base is perpendicular. Now see this figure. This is the figure of a right angle triangle. And here considering angle is what? A. So the opposite side of A is the what? BC. Perpendicular. Side opposite angle A. Angle B is the 90 degree. So the opposite side of this one is hypotenuse. Hypotenuse. And this is the adjacent side. See the table here. Angle A is the reference angle. Considering angle is also known as what? Reference angle. So the perpendicular will be what? BC, this one. Side of opposite. And hypotenuse, opposite of 90 degree or right angle. So this is the AC. And this is the AB, adjacent side of angle A. Anybody has problem here? No, sir. Let's see the next. Here is the considering angle is C. Read this one. Here reference angle is what? Angle C. So, angle what will be the perpendicular? AB. Read this one. AC opposite side to the right angle. BC adjacent side to angle C or base. Anybody has problem to identify adjacent side or perpendicular? No, sir. No, sir. See here. What is this one? Right angle triangle. Right angle triangle. So sin A equal to what? Side opposite to angle A by hypotenuse. So side opposite of angle A equal to what? This one? Side opposite to BC. So sin A equal to BC by hypotenuse. Similarly, cos A equal to? Side adjacent to angle A. AB by AC. Similarly, tan A equal to BC by AB. Now see here what? Cos AK. Cos AK is the reciprocal of what? Sin A. Therefore, I have written here 1 by sin A. So, sin cos AK will be AC by BC. See here, sin A equal to what? BC by AC. Then what will be the reciprocal of this one? AC by BC. Similarly, sec A. Sec A is the reciprocal of what? Cos A. So this one will be
एसी बाय ए बी एंड कॉट ए. कॉट ए इज द रेसिप्रोकल ऑफ टेन ए. सी हियर टेन ए इक्वल टू व्हाट? बीसी बाय ए बी. सो द कॉट ए विल बी व्हाट? ए बी बाय बी सी. तो लेट सी द कंप्लीट टेबल हियर. टेन ए इक्वल टू व्हाट? बीसी बाय ए बी. सो बी सी इज रिटर्न एज व्हाट? बीसी बाय ए सी एंड ए बी बाय ए सी. बीसी बाय ए सी इक्वल टू व्हाट? साइन ए. एंड ए बी बाय ए सी इज व्हाट? कॉस ए. ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड दिस वन रिसेंटली. अभी अभी हम लोग इसको डिस्कस किया. सिमिलरली कॉट ए इक्वल टू आपका कॉस ए बाय साइन ए. रीड दिस वन. द सिंबल साइन ए इज यूज्ड एज एन एब्रेविएशन ऑफ द साइन ऑफ एंगल ए एंड इट इज नॉट द प्रोडक्ट ऑफ साइन एंड ए. ओके, डू नॉट गो इन द कन्फ्यूजन. यहाँ पर कन्फ्यूजन में नहीं जाना है. कन्फ्यूजन में नहीं रहना है कि साइन इंटू ए है. एक्चुअली में साइन इज द एब्रीविएशन ऑफ एस आई एन ई. इन हिंदी दिस वन इज नॉन एज द जया. हिंदी में इसको जया बोला जाता है. हम लोग ये ना समझ ले साइन और ए का ये मल्टीप्लीकेशन है. साइन जो है आपका एस आई एन ई का एब्रीविएशन है. साइन और ए का मल्टीप्लीकेशन ये नहीं है. तो यदि आप इसको पढ़ते हैं, बॉक्स वाले को पढ़िए क्या लिखा हुआ है. द वैल्यूज ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो ऑफ एन एंगल डू नॉट वैरी विथ द लेंथ ऑफ साइड्स ऑफ द ट्रायंगल इफ द एंगल रिमेन द सेम. ठीक है, मतलब कहता है कि इसके साइड से कोई लेना देना नहीं है. P बाई एच, P को बढ़ा दे तो उसी रेशियो में H भी बढ़ेगा. ठीक है, यह नहीं कि P और H को यदि हम थोड़ा सा बढ़ा दे तो मेरा साइन A का वैल्यू घटेगा या बढ़ेगा, ऐसा कुछ नहीं. वो वेरी नहीं करेगा. जैसे यहाँ पर समझ लीजिए, ये आपका क्या है. अगर इसमें कंसिडर कर रहे हैं तो ये आपका P है. ठीक है, और ये आपका क्या है, H है. यही आपका एंगल है. अगर हम इसको बढ़ा दे या घटा दे तो क्या ये एंगल में कोई चेंजिंग होगा क्या? सर, चेंजिंग नहीं ना होगा कि होगा क्या? जो यहाँ पर देखिए दिखाया गया है. ठीक है, बढ़ा दे घटा दे, देयर इज नो चेंज इन दिस एंगल. चलिए आज के कंसेप्ट में इतना ही रखते हैं. ये कंसेप्ट था, एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं हिंदी लैंग्वेज में कि आज हम लोग प्रयास कर रहे थे ट्रिगोनोमेट्री का कंसेप्ट को क्लियर करने को लेकर के. ट्रिगोनोमेट्री का सारा कंसेप्ट राइट एंगल ट्राइंगल, चूँकि हम लोग क्लास टेन के विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट्स हैं, तो मेरा सारा का सारा कंसेप्ट राइट एंगल ट्राइंगल पर बेस्ड है. जब हम लोग राइट एंगल ट्राइंगल पर आते हैं तो ये आपका कोई अनफेमिलियर वर्ड नहीं है, या इसके बारे में ऐसा नहीं है कि क्लास टेन में ही आकर के हम लोग स्टडी कर रहे हैं. हम लोग इसकी स्टडी क्लास सेवन या एट से ही शुरू कर देते हैं. हम लोग को वहीं से पता चलने लगता है कि ये राइट एंगल ट्राइंगल है क्या. वहीं से हमको ये जानकारी नॉलेज मिल जाता है कि राइट एंगल ट्राइंगल में अदर ट्राइंगल के जैसा उसमें भी थ्री साइड्स होता है, लेकिन ये थ्री साइड्स अलग अलग नाम से जाने जाते हैं. एक परपेंडिकुलर, दूसरा बेस और तीसरा हाइपोटेनियस. हाइपोटेनियस को आइडेंटिफाई करना बहुत ही आसान होता है. किसी भी राइट एंगल ट्राइंगल में 90 डिग्री के सामने या ऑपोजिट वाला जो साइड होता है वही राइट एंगल ट्राइंगल होता है. यदि ये 90 डिग्री है, अगर ये 90 डिग्री है तो इसका ऑपोजिट साइड ये हो जाएगा, तो यही आपका हाइपोटेनियस हो जाएगा. लेकिन जब हम लोग आ जाते हैं ट्रिगोनोमेट्री में, तो ट्रिगोनोमेट्री में जो रेफरेंस एंगल होता है या जिस एंगल पर हम कंसिडर करते हैं उस एंगल के ऑपोजिट साइड को हम लोग परपेंडिकुलर बोलते हैं.
और ये आपका जो एडजेसेंट साइड होता है उसको हम लोग बेस या बी बोलते हैं। यही हम समझाने का प्रयास कंसेप्ट क्लियर करने के समय आप लोगों के साथ कर रहे थे। अब जब हम इसका रेशियो ऑफ साइड निकालते हैं तो मेरे पास आ जाता है, पी से शुरू करते हैं, पी बाय पी, पी बाय बी और पी बाय एच। जब हम बी से शुरू करते हैं तो बी बाय बी, बी बाय पी और बी बाय एच। और जब हम एच से शुरू करते हैं तो एच बाय एच, एच बाय पी और एच बाय बी। यही बताए थे ना, कि दूसरा कुछ बताए थे? यस सर, यही बताए थे। तो ये टोटल मेरा कितना आ जाता है? 9 आ जाता है। ये 9 में से 3 जो है आपका मीनिंग लेस हो जाता है, जैसे P by P इज द मीनिंग लेस, यही बताए थे ना। B by B मीनिंग लेस, और H by H भी मीनिंग लेस हो जाता है। यहाँ पर इसके लिए कोई जगह नहीं रह जाता है ट्रिगोनोमेट्री में। बाकी मेरे पास आउट ऑफ 9 जब 3 निकल जाएगा तो कितना बच जाएगा? 6 बच जाएगा। और 6 में जब हम एनालिसिस किए तो 3 जो है एक दूसरे का रेसिप्रोकल है, यही बताए थे ना। मेरे पास बच जाए, मेरे पास P के साथ बच जाता है P by B और P by H। एक स्टेप में मेरे पास आ जाता है B by P और H by P। तो P by B का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? B by P। और P बाई एच का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? H बाई पी, यही बता रहे थे ना। जब हम B के साथ आते हैं तो मेरे पास B बाई पी बच जाता है और B बाई एच बच जाता है। तो टोटली बेसिक या फंडामेंटल तौर पर मेरे पास 3 रह जाता है, P बाई बी, B बाई पी और P बाई एच। ठीक है, देख लेते हैं कोई आ गया है लगता है कि या आ रहा है। अच्छा चलिए ठीक है, तो हम लोग अभी चल नहीं सर, अभी अच्छा ठीक है, तो हम लोग इसी में चल रहे थे। तो इस तरह से मेरे पास जो कंसेप्ट आता है उसमें जो हम फार्मूला डेवलप कर रहे थे कि पी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इक्वल टू एच स्क्वायर, सबसे पहले बॉथ साइड में हम उसको एच स्क्वायर से डिवाइड किए तो मेरा पहला फार्मूला आ गया था साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1। वहाँ से दो फार्मूला और जनरेट हो जाता, पहला फार्मूला हो जाता 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू साइन स्क्वायर थीटा, या फिर 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा इक्वल टू कॉस स्क्वायर थीटा, ये आ जाता। ठीक है, और इस तरह से रेसिप्रोकल में मेरे पास आ जाता 1 बाय साइन थीटा इक्वल टू कॉसेक थीटा, 1 बाय कॉसेक थीटा इक्वल टू साइन थीटा। इसको चाहे तो आप लोग नोट कर लीजिए, ठीक है, 1 बाय साइन थीटा इक्वल टू कॉसेक थीटा और 1 बाय कॉसेक थीटा इक्वल टू साइन थीटा और कॉसेक थीटा इक्वल टू 1 बाय साइन थीटा, सेक थीटा इक्वल टू 1 बाय कॉस थीटा और कॉस थीटा इक्वल टू 1 बाय सेक थीटा। इसको नोट कर रहे हैं आप लोग? tan थीटा इक्वल टू 1 बाय cot थीटा और cot थीटा इक्वल टू 1 बाय tan थीटा। ठीक है, एक और आपका इसमें फार्मूला आ जाता है, जैसे ही मेरे पास आ गया था 1 प्लस sin स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा, लिखिए आप लोग अपने नोटबुक में, इक्वल टू वन, पहले क्या लिखे हैं 1/5, इसको छोड़ दीजिए, 1+5 इसको छोड़ दीजिए, ठीक है, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1। ये फार्मूला कैसे प्रूव हुआ ये आप लोग के दिखाए, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1 लिखिए। ठीक है, अब डिवाइड बोथ साइड बाय साइन स्क्वायर थीटा, नेक्स्ट स्टेप में लिखिए डिवाइड बोथ साइड बाय साइन स्क्वायर थीटा। तो क्या हो गया नेक्स्ट स्टेप, साइन स्क्वायर थीटा बाय साइन स्क्वायर थीटा कैंसल आउट हो जाएगा तो 1 हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा बाय साइन स्क्वायर थीटा
इक्वल टू क्या हो जाएगा, कॉट स्क्वायर थीटा इक्वल टू इधर हो जाएगा 1 बाय साइन स्क्वायर थीटा इक्वल टू हो जाएगा कोसेक स्क्वायर थीटा। लिख पाए कि इसको हम करें? yes. इसको हम करें? yes, क्या लिख लिया, लिख लिए। नेक्स्ट स्टेप क्या आया? नेक्स्ट स्टेप क्या आया? साइन स्क्वायर थीटा बाय कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू। चलिए इसको मैं यहाँ पर करता हूँ, आप लोग समझ नहीं पाए। इंटरनेट सॉलो है तो चलिए ठीक है, लिख लेते हैं। लिखिए हम साइन स्क्वायर थीटा प्लस, दिख रहा है जी, साइन स्क्वायर थीटा। यस सर, इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। चलिए ठीक है, ये कर देता हूँ। इक्वल टू व्हाट? वन। वेरी गुड। अब नेक्स्ट स्टेप चलेंगे, नॉट डिवाइडिंग बोथ साइड बाय कॉस स्क्वायर थीटा। चलिए लिख देते हैं, नौ डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय, इसको कॉपी कर लेते हैं यहीं से, डिवाइड किससे कर दिए? कॉस स्क्वायर थीटा से। तो यहाँ पर क्या होगा बोलिए, साइन स्क्वायर थीटा बाय कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू टेन स्क्वायर थीटा। टेन स्क्वायर थीटा होगा। टेन स्क्वायर थीटा हो गया, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा? चलिए वन हो गया, वेरी गुड। इक्वल टू क्या हो जाएगा बोलिए? वन बाय कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू व्हाट? सेक स्क्वायर थीटा। ठीक है, दिस इज द बेस्ट फॉर्मूला। ये बेस्ट फॉर्मूला हो गया, अगर इसको अरेंज अगर हम कर दे तो लिख देते हैं वन प्लस क्या हो जाएगा बोलिए? वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू सेक स्क्वायर थीटा। वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा यहाँ लिखते हैं, समझ में आ रहा है कि नहीं? इक्वल टू क्या हो जाएगा बोलिए? सेक स्क्वायर थीटा। sec स्क्वायर थीटा। ठीक है, तो ये आपका एक फॉर्मूला है, वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा इक्वल टू sec स्क्वायर थीटा। ये फॉर्मूला आया कहाँ से? साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा से। और ये साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू वन कहाँ से आया है, इसको भी प्रूव कर दे क्या? प्राइम
पाइथागोरस रिफ्लेक्शन। हाँ पाइथागोरस रिफ्लेक्शन। वहां से इसको कर दे, प्रूफ कर दे क्या? नहीं सर, केवल ट्रिगोनोमेट्री का सारा प्रॉब्लम करने के लिए आपको केवल यही एक फॉर्मूला जानना है, मतलब पी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इक्वल टू एच स्क्वायर, और उससे जो फॉर्मूला जनरेट होता है साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू वन, केवल आपको इसी को जानना है, एक फॉर्मूला रिमेम्बर करना है, बाकी आपको फिर क्या रिमेम्बर करना है। अभी हम लोग यहाँ पर जो बोले थे राइट एंगल ट्राइंगल में जो रिलेशनशिप जा रहा था, साइन थीटा का रिलेशनशिप किस में जा रहा था बोलिए? साइन थीटा का रिलेशनशिप किस में जा रहा था बोलिए? पी बाई एच में जा रहा था ना जी, पी बाई एच में। हाँ चलिए उसको भी थोड़ा सा यहाँ क्लियर कर देता हूँ, यही है कि इसको खोलने से थोड़ा सा इंटरनेट सॉलो हो जाता है। चलिए देख लेते हैं। साइन थीटा इक्वल टू हम लोग क्या लिखे थे इन ए राइट एंगल ट्राइंगल? पी बाय एच। ठीक है, कॉस थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा बोलिए? पी बाई एच। तीसरा क्या हो जाएगा? टेन थीटा चला जाएगा। ठीक है, टेन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा? पी बाय बी। अब हम लोग यहां पर इसका रेसिप्रोकल लिख देते हैं, क्या हो जाएगा रेसिप्रोकल इसका बोलिए? एच बाय पी B होगा तो सर, पहले पी बाई एच का रेसिप्रोकल लिखते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा रेसिप्रोकल, ये क्या हो जाएगा एच बाय? सर आपके स्क्रीन रुक गया है सर, सर आपके स्क्रीन रुक गया है। ठीक है भाई, इंटरनेट सॉलो होगा, आ गया, चल रहा है अब। एच बाई पी, इंटरनेट सॉलो होने के कारण ऐसा हो जाए, और यहाँ पर हो जाएगा कोसेक थीटा, कोसेक थीटा इक्वल टू एच बाई क्या हो गया? पी। अब यहाँ बी बाई एच का रेसिप्रोकल क्या चला जाएगा बोलिए? बी बाई सेक थीटा हो जाएगा, एच बाई बी, सेक थीटा इक्वल टू एच बाई बी, एच बाय बी, और यहां पर हो जाएगा आपका sec थीटा। ठीक है, और एक अब थर्ड लास्ट हो गया आपका cot थीटा बी बाय पी। ये देखिए, हाँ बी बाय पी, यहां बी कर देते हैं और यहां पर कर देते हैं पी, और ये आपका क्या हो जाएगा कॉट थीटा। कितने टोटल फॉर्मूला हो गए? बस मैंने बोला कि आप, मैंने आपको आपको बोला कि एक फॉर्मूला मेरे लिए, इसको आप रिमेम्बर कर लीजिए। ठीक है, एक यही बोला ना जी, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू वन,
यस सर। और बाकी का बोला कि ये ले लो, साइन थीटा इक्वल टू पी बाई एच, कॉस थीटा इक्वल टू बी बाई एच, टेन थीटा इक्वल टू पी बाई बी, और कॉसेक थीटा इक्वल टू एच बाई पी, और सेक थीटा इक्वल टू एच बाई बी। कितना हो गया टोटल? इधर सिक्स और उधर वन, कितना हो गया? सेवन। मात्र आप सेवन फार्मूला रख लेते हैं, और ये सेवन फार्मूला कैसे डिराइव हुआ वो भी आप लोग को बताया मैंने कि नहीं बताया? यस सर। ये सेवन फार्मूला अगर आपको समझ में आ गया यस सर, तो एन इंट्रोडक्शन टू ट्रिगोनोमेट्री या इंट्रोडक्शन टू ट्रिगोनोमेट्री नामक जो चैप्टर है उसका सारा क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे। यही कंसेप्ट है। सो द कंसेप्ट इज वेरी इजी। आपके पास राइट एंगल ट्राइंगल का आइडिया होना चाहिए, उसको भी यहाँ पर ड्रॉ कर देते हैं हम। नीचे ही लेना होगा, चलिए। ये कैसा ट्राइंगल है? राइट एंगल ट्राइंगल। आपके पास केवल ये कंसेप्ट होना चाहिए और ये सेवन फार्मूला होना चाहिए। आपको आइडेंटिफाई करने का आइडिया होना चाहिए, कैसे पी का आइडेंटिफाई होगा, कैसे बी का आइडेंटिफाई होगा, और कैसे एच का आइडेंटिफाई होगा। यदि आप इतना कर लेते हैं तो इंट्रोडक्शन टू ट्रिगोनोमेट्री का सारा प्रॉब्लम कर लेंगे। अब हम लोग यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम भी देख लेते हैं एक्सरसाइज का, ठीक है? यस सर। यही है आपका एक्सरसाइज, दिख रहा है? यस सर। चलिए पहला क्वेश्चन पढ़िए, क्या बोलता है? इन एंगल ट्राइंगल एबीसी राइट एंगल्ड एट बी, ए बी इक्वल टू 24 सेंटीमीटर, बी सी इक्वल टू 7 सेंटीमीटर, डिटरमाइन साइन ए और फिर कॉस ए, और सेकेंड में सेवन कॉस सी, क्या 7 मीटर बी सी इक्वल टू। क्वेश्चन पढ़ लिए, रीड कर लिए? रीड करने से कैसा ट्रायंगल आपको मिला क्वेश्चन में? राइट एंगल ट्राइंगल। देखिए यहाँ ड्रॉ किए हैं, ये राइट एंगल ट्राइंगल जो है यहाँ पर ड्रॉ किए हैं हम, दिख रहा है? ये क्या है? राइट एंगल ट्राइंगल है। यस सर। जब आप यहाँ साइन ए ले रहे हैं तो कौन सा रेफरेंस एंगल है, कौन सा एंगल में कंसीडर कर रहे हैं? ए। ए पर देखिए, यहाँ पर ए है, ठीक है, और ए पर ही यहाँ कंसीडर हो रहा है। अब आइडेंटिफाई कैसे कैसे होगा, कौन सा पी, कौन सा बी, कौन सा एच हो जाएगा? एच हो जाएगा, पी हो जाएगा, बी सी और ए बी हो जाएगा बी। चलिए, किन्हीं को कोई कंफ्यूजन है क्या इसमें? आपके पास पी आ गया, आपके पास बी आ गया, ठीक है, यहाँ वैल्यू दिया था पी और बी का, ठीक है। और आपको पहले इसमें क्या करना होगा, अब एच का भी वैल्यू तो फाइंड आउट करना होगा ना, एसी का वैल्यू। इसके लिए आप क्या करेंगे, क्लास 8 या 9 में जो आप पाइथागोरस थ्योरम यहाँ अप्लाई कर देंगे। देखिए यहाँ पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई किए हुए है, देख रहे हैं आप लोग? एसी स्क्वायर इक्वल टू एबी स्क्वायर प्लस बीसी स्क्वायर। एबी का वैल्यू कितना आ गया है? 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, 24 सेंटीमीटर स्क्वायर। बीसी का वैल्यू कितना आ गया है? 7 सेंटीमीटर स्क्वायर। आप भी पूरा स्क्वायर करके अगर आप ऐड कर लेते हैं तो कितना हो गया, 625। एसी का वैल्यू कितना आ गया? 25। चलिए आपको पूछा है, पर क्वेश्चन में स्क्रीन है, क्या बोले? बीसी इक्वल टू, क्वेश्चन में स्क्रीन है सर, बीसी इक्वल टू 7 सेंटीमीटर होगा। ठीक है, रहने दो ना भाई, क्वेश्चन मतलब समझ में आ गया ना, ठीक है, यहाँ सेंटीमीटर ही होगा, ठीक है, ये समझ में आ गया कैलकुलेशन, यहाँ लास्ट में सेंटीमीटर ही लिखा गया है, ठीक है, समझ में आया बात?
आपके पास क्या क्या मिल गया, सारा चीज मिल गया ना। अब आपको बोल रहा है साइन ए निकालिए, साइन ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, पी बाई एच होगा ना, मतलब बी सी बाई ए सी होगा ना। देखिए यहाँ पर बी सी बाई ए सी ही लिखा गया, साइन ए इक्वल टू बी सी बाई ए सी। देखिए वही बी सी का वैल्यू पुट कर दिए, ए सी का वैल्यू पुट कर दिए, साइन ए का वैल्यू आ गया ना। अब यहाँ यहाँ कॉस ए, कॉस ए इक्वल टू क्या होगा, कॉस थीटा इक्वल टू क्या होगा, बी बाई एच। तो यहाँ पर यहाँ बी क्या हो जाएगा 24, एच क्या हो जाएगा 25। देखिए वही चीज है, वही है ना। अब दूसरा क्वेश्चन में देखिए कौन सा रेफरेंस एंगल है, रेफरेंस एंगल सी। देखिए इसके लिए डायग्राम यहाँ किए हैं और ये एंगल सी दिखाए हैं, ठीक है। तो सी के ऑपोजिट वाला आपका क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा, है ना। फ्रॉम क्वेश्चन इट इज क्लियर दैट पी इक्वल टू 24, बी इक्वल टू 7 और एच इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका 25। अब आपको यहाँ पर क्या पूछ रहा है, साइन सी। अगर आप साइन थीटा ले लेते हैं, अगर आप सी को थीटा सपोज कर लेते हैं तो साइन थीटा इक्वल टू क्या होता है, पी बाई एच। अब देखिए यहाँ पर पी का वैल्यू क्या है 24 और एच का वैल्यू कितना है, और एच का वैल्यू कितना है 25। तो क्या हो जाएगा, साइन सी इक्वल टू क्या हो जाएगा 24 बाई 25। देखिए आप किए भी है, किए है ना। सिमिलरली कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, बी बाई एच। आपका बी का वैल्यू कितना था, बी का वैल्यू 7, एच का वैल्यू कितना था 25। तो आपको जो कंसेप्ट बताया थे वो कंसेप्ट से बाहर गया क्या, नो सर। तो आपको मैंने बोला कि ये 6 चीज आप कर लो, एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। साइन थीटा इक्वल टू पी बाई एच, कॉस थीटा इक्वल टू बी बाई एच, टेन थीटा इक्वल टू पी बाई बी, कॉसेक थीटा इक्वल टू एच बाई पी, सेक थीटा इक्वल टू एच बाई बी और कॉट थीटा इक्वल टू बी बाई पी। ये 6 हो गया। और एक आपको बोला साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1। क्या इतना चीज आप रिमेम्बर रख सकते हैं? Yes, तो सारा का सारा इंट्रोडक्शन टू ट्रिगोनोमेट्री का सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्लास 9 वाले एक दो बार अभी कॉल करने लगे हैं तो अब हमको यहीं पर छोड़ देना होगा। केवल आप बोल दीजिए आज के क्लास में कौन कौन थे, सबको अपना नाम बता दीजिए। दो ही थे ना, वो लड़का शायद आज नहीं था। चलिए तो आज का क्लास यहीं पर ओवर करते हैं। बाकी जो है एक्सरसाइज का क्वेश्चन जो है आप लोग कीजिएगा, ठीक है। और इसका जब वीडियो अपलोड कर देंगे, अभी वीडियो अपलोड कर देंगे जब इसका यूट्यूब में, तो 2-3 बार फिर इसका देख लीजिएगा और देखने के बाद उसमें लिख दीजिएगा तो हमको पता चल जाएगा कि आप लोगों ने देखा उसको। कमिटमेंट में अगर नाम उम लिख दीजिएगा तो हमको पता चल जाएगा कि आपने इस वीडियो को मैंने यूट्यूब में अपलोड किया और आपने देखा, ठीक है। तो आपका सारा का सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। और बाकी जब हम लोग फिजिकल क्लास में मिलेंगे उस समय आपका और भी कुछ प्रॉब्लम होगा तो मैं दूर कर दूंगा, ठीक है। ऑनलाइन में थोड़ा सा राइटिंग स्पीड कम होता है, ठीक है। तो होप दैट दिस क्लास विल बी यूजफुल टू बोथ ऑफ यू, आप दोनों के लिए ये क्लास यूजफुल होगा ऐसा मैं आशा करता हूँ। और अब क्लास को मैं ओवर कर देता हूँ, ओके, ठीक है। चलिए इट्स ओके ओके सर।